علامہ صدیق القادری صاحب قبلہ نعرہ تکبیر توجہ ہو بڑا اچھا شعر ہے کہ آئیے کربلا کے شعر میں حضرت شعر سنا رہے تھے کربلا میں ایک شعر وہ شعر ہے جو محرم میں پڑھ نہیں پاتا ہوتا شعر کو میدان کربلا میں امام حسین کہتے کیا ہیں جب عباس علمدار کی لاش ایک طرف ہے اونو محمد جو زینب کے دونوں بچے ہیں جو باپ کی ریتوں میں خون میں لپتا تھا عباس علمدار کا بازو کنٹے بکھرے ہیں حور ایک طرف پڑے ہیں وہاں بن عبداللہ قلبی کے لاش ایک تارا مگر اسی بالوں کی ریتوں میں ایک چھوٹا سا پھول ہے جو زینب کے شہربانوں کے قریب ہونا تھا لیکن وہ ننھا سا پھول میدان کربلا میں بکھرے جن کا نام علی اصغر ہے امام حسین کہتے کیا ہے کہ کربلا کے میدان میں یہ بولے گے حسین بولے گے حسین کربلا کے میدان میں بولے یہ حسین بھانج بھتیجے بیٹے بھائی تیرے نام ہے مولا تیرے نام نعرے تکبیر نعرے رسالت کہ بھانج بھتیجے بیٹے بھائی تیرے نام ہے مولا تیرے نام ہے داتا تیرے کہ سر کو کٹا کے گھر کو لٹا کے بولے یہ حسین بولے یہ حسین سر کو کٹا کے گھر کو لٹا کے بولے یہ حسین کہ کرب بلا میں عید بنائی تیرے نام ہے مولا تیرے نام ہے داتا تیرے نام شعر بہت ہے لیکن میں شعر پڑھنا نہیں چاہتا ہوں اس لیے کہ شورا یہاں بہت ہے اس لیے کہ میں بیچ میں پڑھ دیا کیونکہ ان لوگوں کے رجسٹر میں فہرست میں میرا بھی ناچیز کا نام سمجھدار لوگ ہیں اچھے لوگ ہیں مبارک باد لیکن اللہ کا فضل ہے کہ اس گاؤں میں تیرے نام کا لڑکا ہی بھی نہیں تیرے نام شیر میں نے پڑھا نا ورنہ تیرے نام کا لڑکا یہ بال مار ایسا کہ بجھا جاپان ہلا دے گا ادھر سے بال رکھے گا یہاں تک رکھتا ہے لیڈیز فیل ہاں لڑکی لوگ فیل بال یہاں تک رکھے گا مارے گا تو بولے پوچھے گا بیٹا یہ بال کہاں رکھا ہے بولے مولانا بمبئی نہیں گھومے یہ بال تیرے نام کرے بوکا بنگالی لوگ زیادہ بوکا بولتے ہیں بوکا بتاؤ بال تو اپنے سر پہ رکھے گا میرے نام مولانا یہ بال تیرے نام عجیب معاملہ ہے چلو چلے گا لیکن آج کے نوجوان دیکھیے کچھ لوگ نیند کے خمار میں اس لیے میں ہٹ کر کے چاہ رہا ہوں کہ تاکہ آپ نیند کا خمار ٹوٹے تب میں بولوں بالکل ضروری تو معاملہ ایسا ہے کہ کبھی دیکھے ایک نوجوان لڑکا ایسا بھی تھا جو فل پینٹ جو پہنا تھا اس میں حضرت 75 کو پوکنگ تھی گھٹنا کے نیچے پوکنگ دیکھ رہے ہیں اس کے نیچے پیچھے 75 کو پوکٹ پوکٹ پہ پوکٹ بارے اس کو پوکٹ کہی ہے پاکٹ چلے لیکن پیچھے طرف پھول پٹ کے پیچھے طرف پھیتا لگا ہوا ہے بلی کہا ہے بلے مولانا بمبئی نہیں گھوم میں یہ پھول پٹ تیرے نام ہر میں مولانا
ये तो मामला है। लेकिन एक पॉकेट का नाम हजरत सुन लीजिए, उसका नाम है चोर पॉकेट। चोर पॉकेट दर्जी अपनी मर्जी से नहीं सीता, बोले के दर्जी साहब बोले क्या है, बोले चोर पॉकेट डाल दीजिएगा। अरे उसको तो नाम रखना चाहिए बचाओ पॉकेट, माल को बचाओ पॉकेट, नाम रखा का है चोर पॉकेट। ऐसा होता है, वैसे लोग रखे हैं। कुछ लोग तो स्टाइल में है कि हीरो का स्टाइल किए हैं कि कुछ लोग फटे फटे लोग यहाँ पर फटा यहाँ फटा, डिस्को यानी कह लीजिए हीरो का नकल करते हैं। मगर याद रखना जो फटे कपड़े को पहनते हैं, अरे मेरे नबी ने पैगाम दिया है कि फटे कपड़े को सील दो, और फटे कपड़े पहनने से बरकत जाती है, रिस्क उसके घर में नहीं आते। इसलिए खबरदार, कभी कभी अपने अपने बच्चों जो कपड़े फटे हुए पुराने कपड़े अपने पुराना हो और पुराना होने के बाद अगर आप उसे सी दे, आज तो लोग ले लेते हैं फाड़ते हैं ये मामला। तो मैं कहना चाहता हूँ मुसलमानों, कुछ अमल की बात करना चाहता हूँ। तो वो तेरे नाम का जो लड़का था बहुत भयानक था, भयानक था, मोटरसाइकिल से जा रहा था। तो हजरत भी बहुत तेज आते हैं, ये भी मोटरसाइकिल से जलसे में जा रहे थे अपनी गाड़ी लिए, सामने हमने सामना था, लेकिन जहाँ ये हजरत रहते हैं वही का लड़का था, तेरे नाम का लड़का था। हाजी साहब सोचे कि चलो इत्मीनान से चलते हैं, मौलवी आदमी आहिस्ता चलते हैं। जब चल रहे थे तो वो तेरे नाम का लड़का इतना स्पीड चला, वो बैठा किस पे था, हीरो होंडा लग रहा था, जा रहा है बेटा गुंडा, इतना स्पीड जा रहा था। हजरत हजरत की नजर पड़ गई, बोले अच्छा तू हमको पहचानता नहीं है बेटा, तू हमको पहचानता नहीं है, तू हमसे आगे होगा, तू समझता हम तेरे नाम है, तू नहीं जानता मैं कौन हूँ। अरे हम हर मोड़ में आगे रहते हैं, जोहर भी आगे रहते हैं, ईसा भी आगे रहते हैं, मगरी भी आगे रहते हैं, फजर भी आगे रहते हैं, तू आगे बढ़ के देख। इतने में मौलाना साहब इतनी स्पीड गाड़ी कर लिए कि तेरे नाम पीछे मौलाना आगे, हजरत पीछे नकीबे ले सुन्नत आगे हो गए। अब पीछे कैसे हुआ तेरे नाम, वजह है, वरना हजरत नहीं सकते, वो भी तेरा नाम। उसका बात ये कालर जो पहना था ना, शर्ट का जो कालर है, उस कालर पहले बटन कालर का लंबाई बना और बटन यहाँ लगता था, वो बटन और दोनों टूट गया था। किसका, तेरे नाम का। जब जब स्पीड चलता था ना तो कालर हावे के झोंके से तर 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 कभी इधर दे कभी इधर दे, बढ़िया जमावे और इतना जमाव बड़ा डिस्टर्ब करे मौलाना आगे बढ़ते रहे। जब जब स्पीड करे तो हावे के जो कितने कैसे हिल रहा है, हवा इसमें हिल रहा है, और जो उधर रहेगा तो फुट फुट मारेगा कि नहीं बोलिए, लेकिन उसी तरह तर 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 कभी दे कभी इधर से दे कभी इधर से दे, बड़ा डिस्टर्ब होता था। किसको, तेरे नाम को। अब मौलाना साहब आगे गए, पान और चाय की आदत थे, थोड़ी देर के लिए गुस्से में आए, फिर नरम हो गए, चाय और पान खाने लगे, चाय पीने लगे, चाय पी करके जैसे ही आगे बढ़े चाय ही पी रहे थे, इतने में तेरे नाम आगे बढ़ा और जल्दी से शर्ट खोल लिया, और शटवा को खोलने के बाद फौरन उल्टे पहन लिया, कालर को पीछे कर दिया, बटन पीछे से लगाया, कहा बेटा मार कालर कितना मारता है, का मारेगा। कुछ देर ही कुछ दूर ही चला था कि रास्ते में ईंट पड़ी थी, चक्का चढ़ने की वजह से स्लिप किया, सर सड़क पे गिर पड़ा, सर पे चोट लग गई, बेहोश हो गया। कौन, तेरे नाम, तेरे नाम बेहोश हो गया। तो चचा जैसे आदमी बुजुर्ग लोग पहुंच गए, किसका बेटा है, किसका लाल है, कहीं मोहल्ले का तो नहीं है। बड़े गौर से 70 साल का बूढ़ा इंसान करीब पहुंचा, कहा बाप रे बाप ये बड़ा भयानक एक्सीडेंट किया है। बोले क्या हुआ चचा, नहीं देख रहा 70 साल की उम्र हो गई, 80 साल की उम्र हो गई, इतनी भयानक एक्सीडेंट हम नहीं देखे। बोले क्या हुआ, बोले गौर से देखना इसका मुड़ी घूम गया है, कालर इधर है, बटन पीछे है, कालर इधर है, बड़ा डेंजर हो गया। बोले हाँ चाचा, बोले गरम गरम है बेटा, इसको मुड़ी घुमा दो, इसका सर घुमा दो। और जैसे ही नौजवान पकड़े उसका सर घुमाने लगे, जब सर घुमाने लगे इतने में नौजवान जग गया, और जैसे जगना ही था कहा क्या कर रहे हैं, कहा बेटा तुझे मालूम नहीं है क्या कर रहे हैं, तुम्हारा सर घुमा है इसलिए कि बगैर फीस का काम हो रहा है।
तो मैं कहना चाहता हूँ ये कौम वही कौम है जिसको सर घुमाते नहीं मौलामा दिल दे दे तब भी ये ना सुधरे, अपना जान दे दे तब भी ये कौम ना सुधरे, अपने कह लीजिए फेफड़ा जला दे तब भी ये कौम ना सुधरे सुधरे। इसलिए मैं पैगाम ये देना चाहता हूँ मुसलमानों, आज कुछ नौजवान है जो माँ को धक्का भी देते हैं, आज कुछ नौजवान है जो बाप को रुसवा भी करते हैं, आज कुछ नौजवान है जो बीवियों को मानते हैं, मानो नहीं कहता हूँ मत मानो, मैं कहता हूँ बीवी को भी मानो मगर खबरदार माँ को कभी उठ तक न कहना। मेरे नबी साथ फरमाते हैं माँ नाराज हो जाएगी तो जन्नत की खुशबू नहीं मिल सकती है, याद रखना जवानों। अरे माँ माँ है, मेरे आकर साथ फरमाते हैं कि माँ नाराज हो जाएगी तो जन्नत की खुशबू नहीं मिल सकती है। मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ नौजवानों, आज नौजवानों से मैं कहना यह चाहता हूँ, आज नौजवान इस पहलू पे गुजर रहे हैं, आज माँ को बूढ़िया कहते हुए नजर आ रहे हैं, आज अपने बाप को बूढ़ा कहते हुए नजर आ रहे हैं, और सास ससुर को अब्बा और अब्बी अम्मी जान कहते हैं, अम्मी जान चला चंद दिन पहले हुआ पहचान वो हो गई अम्मी जान। वाह गलत बोल रहे, बोल एक जगह लड़का देसी मुर्गा खरीद रहा था, हमने पूछा बेटा क्या खरीद रहे, बोले कि हजरत अम्मी जान आई, बोले कहाँ गई थे बेटा, बोले नहीं अम्मी तो अम्मा तो घरे में, अम्मा घरे में है, अरे ठीक से बोलो ये देसी मुर्गी खरीद रहे हो क्या बात है, बोले नहीं हजरत ने अम्मी जान आई है, ले कहाँ गई थी मेहमानी गई थी रिश्तेदार के यहाँ गई थी बेटी घर गई थी समधी समधी के यहाँ गई थी कहाँ गई थी बोलना, नहीं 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 अम्मा घरे में, तो अम्मी जान आई है, जब पूछ रहे हैं कि कहाँ गई थी तो बोले अम्मा घर में, बोले ठीक से बार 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 बोले हजरत सास आई है, तो सास को अम्मी जान और ससुर को अति माँ को अम्मा अम्मा अम्मी जान। लेकिन सुनो एक नौजवान है मदीने की तरफ रवा दवा है, रात का सन्नाटा है, जब जब काफला सिमते मदीना रवा दवा होता है, वो नौजवान चुपके चुपके रोता है, काश हम भी मदीना जाए, काश हम भी गुंबदे खजरा को अपने माथों की आंखों से दीदार करें। वो चुपके चुपके नौजवान रोया करता था, वो बिलक बिलक करके रोया करता था, मगर वही सही बाबा है। एक दिन रात के सन्नाटे में माँ के कमरे में नौजवान जाता है और माँ से अर्ज करता है, वो सन्नाटा होने के बाद पूरे मोहल्ले के लोग सो गए। रात के एक बजे नौजवान माँ के कमरे में जाता है, माँ के पांव को आहिस्ता आहिस्ता दबाता है, जैसे ही माँ की आंखें खुली है माँ ने पूछा बेटा क्या हाल है, कहो ए मेरे बेटे बता क्या बात है, क्या बात है तुम अब इतनी रात में क्यों आए हो। नौजवान ने कहा अम्मी जान मैं मदीना जाना चाहता हूँ, ए अम्मी जान इजाजत दे दे। वो नौजवान ने जैसे मदीने की बात किया है वो माँ बोली मेरे बेटे याद रखना इस साल नहीं दूसरे साल जाना। वो नौजवान माँ के कमरे से अपने कमरे में आता है मगर नींद नहीं आती है। एक दिन गुजरे तो ऐसा लगे महीना गुजरे, और जब महीना गुजरे तो ऐसा लगे कि साल गुजर रहा है। मेरे दोस्तों फिर एक फिर हज का महीना आया, फिर नौजवान माँ के कमरे में जाता है, सब लोग ईशा की नमाज पढ़ करके अपने अपने मकान में जाते हैं। वो नौजवान नमाज पढ़ लिया ईशा के बाद वो कुरान पाक की तिलावत करता रहा, मगर रात जब गुजरती है यहाँ तक के रात के एक बज गए, वो नौजवान रात के सन्नाटे में माँ के कमरे में जाता है, माँ के पांव को चूमता है और माँ के पांव को चूम करके आंखों से आंसू है, रोते हुए माँ के सामने खड़ा हुआ और बोल उठा अम्मी जान मैं मदीना जाना चाहता हूँ, माँ मुझे इजाजत दे दो ना, माँ मैं माँ मुझे इजाजत दे दो ना। वो नौजवान की वालदा कहती है वो ज़ैफा बोल उठी ए मेरे बेटे तीसरे साल जाना। वो नौजवान फिर माँ के कमरे से वापस आता है, फिर एक साल का गुजर एक साल गुजरने के बाद फिर माँ के कमरे में नौजवान जाता है। उस वक्त माँ बिस्तरे मर्ग में पड़ी थी, बुखार से जल रही थी, तबीयत नासाज थी, ऐसे मोड़ में वो नौजवान माँ के पांव को दबाना शुरू किया है। माँ ने पूछी बेटा क्या बात है, ए अम्मी जान एक साल रोकी है, मैं
रुक गया, दूसरे साल रुकी है मैं रुक गया, तीसरे साल रुकी है मैं रुक गया, अब चौथे साल मत रोक लामा, मैं मदीना जाना चाहता हूँ। ए माँ इजाजत दे देना माँ, दिल तो बड़ी बेताब है बेचैन है, जब जब हज जब जब काफला सीन से मदीना रवा दवा होता है, मैं रोता रहता हूँ माँ, चुपके चुपके रोता हूँ, बिलक बिलक करके रोता हूँ। ए माँ इजाजत दे दो ना माँ, ए मेरी माँ इजाजत दे दो ना। माँ ने जवाब दी, ए मेरे बेटे याद रखना, मैं बिस्तरे मर्ग में पड़ी हूँ, मैं बुखार से चल रही हूँ, ए बेटे याद रखना। हाँ हाँ, अगर तू मदीना जाएगा और कहीं मेरी मौत हो जाएगी तो बेटा मिट्टी कौन देगा। ए बेटे मेरी मौत हो जाएगी तो मेरे बेटे याद रखना, ए मेरे लाल, ए मेरे लाल, ए मेरे बेटे, मेरे लिए मफरत की दुआ कौन करेगा। ए मेरे बेटे इस साल नहीं चौथे साल ज्यादा गुस्से में नौजवान होता है, देश में नौजवान आ जाता है, नौजवान को लूटा। ए मां तुझे मरना है मर, तुझे सरना है सर, मैं मदीना चला। इतना कहना था, जरा गौर से सुनना नौजवानों, और मैं बुजुर्गों से भी गुजारिश करता हूँ, गौर से सुने, जिनकी बालबा कब्रस्तान में सोई हो और आपसे गलती हो गई हो, बेअदबी की हो, तो खुदा की कसम उनके कब्र में खड़े होकर के अर्ज करे, ए मेरी माँ हमसे भूल हो गई है, रब की बारगाह में दुआ करे, अगर माँ की रूहें खुश हो गई तो बेड़ा पार हो जाए। जहन हाजिर रखे वो नौजवान, वहां से एक जुमला बोला है, गौर से सुनना नौजवान। मेरे दोस्तों, माँ के सामने जवान बोल उठा, ए माँ तुझे मरना है मर, तुझे सड़ना है सर। इतना कहना था, ये कह के नौजवान माँ के कमरे से निकला है, मगर माँ के दिलों में छुरियां चला दिया है, माँ के दिलों को चकनाचूर किया है। इतने में माँ की आंखें तो नम हो गई, माँ की सीना फट चुका, माँ पिलक कर बोल उठे, ए मेरे माँ बहुत बड़ी अरमान से भी देखो खाली थी, आज मेरा बेटा बेटा ने मेरे दिल पे छुरी चला दिया है, आज मेरे बेटे ने दिल को चकनाचूर किया। ए मेरे मौला मेरे बेटे को गारम कर देना, मेरे बेटे को बर्बाद कर देना। एक ही जुमला की है, जरा गौर सुनना, गौर से सुनना, अगर माँ बद्दुआ कर दे तो खुदा की कसम सर पत्थर की ठोकर खाओगे, जन्नत की खुशबू नहीं मिल सकती है। अब वो नौजवान वहां से चला है, अपने कमरे में आता है, खाने पीने का सामान रखना है, एहराम भी रखा, और मदीने की तरफ रवा दवा होता है। सुबह होती है तो चलता है, शाम होती है तो चलता है, खा के बिस्तर पे आराम करने लगता है। बायां पांव से गुजरे, दस्तों चप्पल से गुजरे, लाला सारों से गुजरे, चले जा रहे हैं, बढ़े जा रहे हैं, खा के बिस्तर पे आराम कर रहे हैं, मगर एक गांव से दूसरे गांव, दूसरे गांव से तीसरे गांव, तीसरे गांव से चौथे गांव, चौथे गांव से पांचवे गांव, छठे गांव से सातवे गांव, इसी तरह पढ़ते रहे, मगर एक गांव में जब पहुंचते हैं, ईशा के लोग नमाज पढ़ चुके थे, किसी नौजवान उस नौजवान ने शराब कट्टे पे नहीं जा रहा है, चूहे कट्टे पे नहीं जा रहा है, गलत जगह पे नहीं जा रहा है, कोठे पे नहीं जा रहा है, बल्कि मदीने के लिए मदीने की दीदार रसूल कौनैन के मुकद्दस शहर जा रहा है, खाने काबा की दीदार करने जा रहा है, हज्जे बैतुल्लाह की तरफ रवा दवा है। मैं बुजुर्गों में कहना यह चाहता हूँ, वो नौजवान को चला है, मगर जब ईशा की नमाज पढ़ने के बाद एक गाँव में जब पहुँचते हैं, पूरा गाँव वाले नमाज पढ़ के अपने अपने मकान में है, वो नौजवान किसी के दरवाजे पे दस्तक नहीं दिया है, बल्कि अल्लाह के घर में कदम रखा, मस्जिद में रखा। अभी वो नौ अभी खतीबे दौरा हजरते मौलाना असगर अली साहब से आपने हज के मुतालिक तकरीर सुने हैं, मैंने सोचा कि उसी पहलू पे मैं भी चल चलता हूँ। मेरे दोस्तों, नौजवान को चला है, और जैसे नौजवान किया तो किसी के घर पे नहीं गया, अल्लाह के घर गया, एक गोशे पे सामान रखा, नमाजें पढ़ने लगा, वजू किया, नमाज पढ़ने लगा। इतने में उसी गांव में पहले चोर आपके इलाके में आता था, ये किसी इलाके में आता था, तो पहले दीवार को सुराख करता था, और दीवार को सुराख करके वो चोरी का सामान लेकर के भाग जाया करता था, जिसे सेहातों में या किसी जगह हमारे इलाके में सीन कहा जाता था। दीवार को सुराख करने के बाद चोर अंदर दाखिल होता, चोरी चोरी का सामान इकट्ठा करता और वहां से फरार हो जाता। मगर जब मेरे दोस्तों वो नौजवान को मस्जिद गया है, जो माँ के दिल को तोड़ के आया है, वो नौजवान जो काबे के काबे का
तवाफ करने के लिए चला है मगर मां के दिल को तोड़ के चला है। मेरे दोस्तों वो नौजवान मस्जिद में गया, अल्लाह के घर में बढ़ा खड़ा हुआ और वजू करने के बाद नमाज पढ़ने लगा, मगर उसी गांव में चोर घुसा, चोरी का सामान इकट्ठा किया ही था, इतने में घर वाले जगे, एक शोर बरपा किए, चोर चोर, इतना कहना था कि चोरी का सामान लेकर चोर वहां से घर से बाहर निकला, वो सुराख से बाहर निकला, चोरी का सामान लेके निकला। अब जैसे आगे बढ़ना चाहा, देखा आगे उधर भी लोग हैं, इधर दौड़ना चाहा तो इधर भी लोग हैं, अब सोचने लगा जाए तो किधर जाए, इधर जाएंगे तो पकड़े जाएंगे, इधर जाएंगे तो पीटे जाएंगे। इसे मोड़ में वो नौजवान चोर चोरी, वो चोरी करने वाला चोर, वो किसी और के घर नहीं गया बल्कि मस्जिद में दाखिल हुआ, और दाखिल होने के बाद मस्जिद की बाउंड्री से छलांग लगाता है, चोर भाग जाता है, बचा कौन? जो हज बैतुल्ला जाने वाला था, जो मदीने की हाजिरी देना चाह रहा था, खाने काबा की तवाफ करने जा रहा था। मेरे दोस्तों वो चोर तो नमाज पढ़ रहा है, गांव वाले जब मस्जिद पहुंचते हैं, चोर मस्जिद में घुसा है, मगर चोर तो भाग गया, फरार हो गया, मगर फंसा कौन? वो इंसान जो माँ के दिल को तोड़ के निकला था। वो नौजवान नमाज पढ़ रहा है, नौजवानों ने कहा ऐसे मोड़ में से मारा जा, ऐसे मोड़ में से पीटा जा। खुदा की कसम उस नौजवान के जुमले को सुनकर बुजुर्गों ने कहा था नहीं नहीं खबरदार इसे मत मारना, इसे मुकम्मल नमाज पढ़ दो, पढ़ने दो, इसलिए हम लोग हुसैनी ही यजीदी लोग नहीं है, इसे मुकम्मल नमाज पढ़ने दो। जब वो नौजवान मुकम्मल नमाज पढ़ा तो गांव वालों ने कहा इसे बाहर निकालो। जब उसे पकड़ कर बाहर निकाला गया, लोगों ने कहा बड़ा सियाना चोर मालूम होता है, चोरी का सामान इधर रखा है और अल्लाह अल्लाह की इबादत इधर कर रहा है, इसे बाहर निकालो। जब बाहर निकाला गया, उसके सामान निकाले गए, और जब सामान निकालने के बाद अब कहा इसे रास्ते में पीटा जाए, चौराहे में मारा जाए, बुजुर्गों ने कहा नहीं नहीं ऐसे मोड़ में से मत मारना, अरे चलो चलो काजी शहर के पास फैसला करते हैं, काजी शहर जो फैसला दे उसी फैसले को हम मानेंगे। लोगों ने पकड़ कर उसे काजी शहर के पास ले गए, मगर कुदरत के इंतजाम देखो, उसकी जुबान उस वक्त बंद हो गई थी, उसकी जुबान उस वक्त रुक गई थी, वो बोलना चाहता था बोल नहीं पाता था, आंखों से आंसू है, जुबान खुल नहीं रही है, बोल रहा ना चाहता है मैं चोर नहीं हूं मगर बोल नहीं पा रहा है, ये कहना चाहता है मैं हज करने जा रहा हूं मगर बोल नहीं पा रहा है, उसकी जुबान तो बंद हो गई है। लोगों ने काजी शहर के पास ले गए, काजी ने पूछा बताओ तुम चोरी का सामान रखे, ये है तुम्हारा चोरी का सामान है, बोलो। उसने सर हिलाया नहीं नहीं मगर बोल नहीं पाया। लोगों ने कहा ये गोंगा तो नहीं है, कहा नहीं गोंगा तो नहीं है, मैं कहना ये चाहता हूँ, बताना मकसद ये है दोस्तों, समझाना मकसद ये है दोस्तों। काजी ने कहा सुनो सुनो, एक नौजवान खड़ा हुआ, काजी साहब फैसला दिया जाए, कहा वो क्या फैसला दिया जाए कहो। इतने में काजी के सामने एक नौजवान खड़ा हुआ, कहा काजी साहब यही वो पैर है जो चोरी का सामान अल्लाह के घर में, इसी पांव के बलबूते पर चोरी का सामान अल्लाह के घर में रखा है, अब इसे क्या फैसला देते हैं? काजी ने कहा पहले इसके दोनों पैर काट दो। मेरे दोस्तों काटने वाले आगे बढ़ा, और आगे बढ़ने के बाद उस नौजवान के दोनों पैर काट दिए गए, चिकुट्ठा मगर जुबान फूली नहीं, बोल ना पाया। एक नौजवान और खड़ा हुआ और कहा काजी साहब एक फैसला और कर दीजिए। कहा वो फैसला क्या है? कहा फैसला ये है, ये नौजवान चोरी का सामान उठाया, जिस हाथ से उठाया है ये है, इसका फैसला क्या देते हैं? कहा इसके दोनों हाथ काट दो। अब दोनों हाथ काट दिए गए, पैर काट दिए, पैर काट दिए गए। ऐसे मोड़ में एक जवान और खड़ा हुआ और कहा काजी साहब एक फैसला और है। कहा वो फैसला क्या है? कहा ये अल्लाह ने इसकी आंख की बिनाई दी है, अल्लाह के घर को देखने के बावजूद उसके बाद भी इसने चोरी का सामान अल्लाह के घर में रखा है, इसके क्या सजा देते हैं? काजी ने कहा इसकी आंखें निकाल दो। खुदा की कसम जब उस नौजवान की आंखें निकाल दी गई, जैसी पैर काट दिए गए, हाथ काट दिए गए, आंखें निकाल दी गई, एक चीख मारा, एक चीख मारा, बोला काजी तेरी औकात क्या है? मेरा हाथ काटता तेरी औकात क्या है? मेरा पैर काटता तेरी औकात क्या है? जो मेरी आंखें निकालता, मैं चोर नहीं हूं।
ये देख इसमें खाने पीने का सामान है, इसमें मेहराब भी है। मैं मदीना जा रहा था, तू मेरा हाथ क्या काटता? मेरी माँ ने बद्दुआ की है तो आंखें निकल गई है, मेरी माँ ने बद्दुआ की है तो पैर कट गए हैं, मेरी माँ ने बद्दुआ की है तो मेरी आंखें निकल गई है। इसलिए मैंने अपने बाप के दिल को तोड़ कर मदीना जा रहा था, इसलिए मेरी माँ ने बद्दुआ की है तो ये मेरे हंस रहा है। इतना कहना था खुदा की कसम, वो नौजवान काजी ने पड़ी, काजी साहब गलती को इस गलती से माफी मांगते हैं, जवान मुझे माफ कर दो, हमसे गलती हो गई। जवानों ने कहा हमसे गलती हो गई, माफ कर दो। बुजुर्गों ने कहा हमसे भूल हो गई, माफ कर दो। उस नौजवान ने कहा नहीं नहीं, तुम्हें कोई गलती नहीं, हमारी गलती है जो माँ के दिलों को तोड़ा है, हमारी गलती है जो माँ को सताया है। वो नौजवान गांव वालों ने और काजी शहर ने कहा इसे इलाज किया जाए। इलाज करने के बाद वो नौजवान दर बदर की ठोकर खाने लगा, मदीना तो ना जा सका, दरवाजे पे घिसक घिसक के जाता था, आवाज लगाता था, माई भूखा हूँ मुझे खाना दे दो, माँ भूखा हूँ माँ खाना दे दो। एक गांव से दूसरे गांव भीख मांगते रहे, एक दूसरे गांव से तीसरे गांव भीख मांगते रहे। महीनों दिन गुजरने के बाद भीख मांगते मांगते जितने हज हो जाजे कराम जो हज करने गए थे वो हज करके वापस चले आए, मगर वही ज़ईफा जिसने बद्दुआ की है। एक दिन मुसल्ला बिछाती है, फजर का वक्त है, मुसल्ला बिछा के दुआ करती है, ए मेरे मौला मेरा बेटा भी हज बैतुल्लाह को गया है, सबका बेटा हज करके आ गए, फला हाजी हज करके आ गए, फला मोहल्ले के हाजी आ गए, मगर ए मेरे मौला मेरा बेटा नहीं आया। मेरे मौला मेरे बेटे को भेज दे, मेरे बाबू मेरा बेटा कहाँ है, अब तक नहीं आया है। एक ही मेरा बेटा है, मेरे बाबू मेरे बेटे को भेज दे, मेरे बाबू भेज दे, मेरे बाबू। इतना कहीं नहीं था, फजर का वक्त है, खुदा की कसम वही बेटा खिसक खिसक के अपने मुकद्दर देखे अपने गांव में पहुंच जाता है, अपने ही दरवाजे पे आवाज देता है, भाई भूखा हो मुझे खाना दे दो ना बा। इतना कहना था ज़ईफा, जल्दी से मुसल्ले को लिपटती है और उठाती है और एक तख्त पे रखती है, दरवाजे को खोलती का कौन है, कहा माँ भूखा हो, रात में खाना नहीं खाया हो, माँ मुझे खाना दे दो ना बा। ज़ईफा बोली बेटा रुक जाओ, ए बेटा रुक जाओ, रात के तीन रोटी बासी रोटियां हैं, ए बेटा ये ले ले। जैसे अंदर जाती है तीन रोटियां लाती है जो रात की बासी रोटी है, माँ नहीं जानती ये मेरा बेटा है, बेटा नहीं पहचानता ये घर मेरा है, और माँ के सामने ये मेरी माँ है, मैं माँ के सामने भीख मांग रहा हूँ। माँ नहीं पहचानती है बेटा की आँख की बिनाई तो नहीं है, आंखें निकाल दी गई है। वो नौजवान ने कहा माँ भूखा हो मुझे खाना दे दो। ज़ईफा अंदर से तीन रोटियां लाती है, कहा ये बेटा ले ले। वो नौजवान चादर तो लिपटे हुआ था अपने जिस्म में, उस नौजवान ने कहा माँ मेरे पास हाथ नहीं है, माँ मेरे पास हाथ नहीं है, माँ मैं नहीं खा सकता हूँ, माँ हाथ से नहीं ले सकता हूँ माँ। कहा बेटा इधर आ जाना, इधर देख इधर देख। वो ज़ईफा कम देखती थी, ज़ईफा उस नौजवान ने चीख लगा के बोला माँ मैं देख नहीं सकता हूँ माँ, मेरे आंखें नहीं है माँ। कहा बेटा इधर आके बैठ जा, कहा मैं चल नहीं सकता हूँ माँ, मेरे पास पाँव नहीं है माँ। ज़ईफा बोल उठी ए बेटा क्या बचपने से तेरे पाँव नहीं थे, बचपने से तुम्हारी आंखें नहीं थी, बचपने से तेरे हाथ नहीं थे। उस नौजवान ने चीख लगाया और बोला ए पूछने वाला माँ, पूछने वाली ज़ईफा, ए माँ मत पूछ, मैं बदकिस्मत वाला, मैं बदनसीब का बदनसीब हूँ, मैं मदीना जाना चाहता था। अब माँ के सामने वो जवान अपने हाल को बयान करता है, ज़ईफा नहीं समझती ये मेरा बेटा है। नौजवान ने कहा ए माँ मैं फला माँ गांव के रहने वाला हूँ, मेरा नाम ये है। माँ चौंक उठी, ये तो फला गांव में इस नाम का मेरा ही तो बेटा है। कहा आगे बोलो बेटा। कहा मैं मदीना जाना चाहता था, मैंने माँ के दिलों को तोड़ कर गया है, मैंने माँ को कुछ कह के गया है, इसलिए माँ ने बद्दुआ की है, इसलिए मेरे ये हश्र हो चुके हैं, आंखें निकाल दी गई है, हाथ काट दिए गए हैं, मेरे पैर काट दिए गए हैं। इतना कहना था खुदा की कसम, माँ दौड़ गई अपने बेटे को सीने से लगाई, अर्ज की मेरे मौला मैंने बद्दुआ की तो तूने कबूल कर लिया, मगर एक दुआ
اور قبول فرما لے میری بھی روح اور میرے بیٹے کی روح قفس انصوری سے روح پرواز ہو جائے. ماں نے دعا کرتی ہے اللہ دعا کے قبول, اللہ تبارک و تعالیٰ دعا کو قبول فرما لیتا ہے. جب دعا کو قبول فرماتا ہے تو دونوں کی روح قفس انصوری سے روح پرواز ہو جاتی ہے. اے جوانو, اے سونے والو, اس نوجوان کو جگائیے, جگائیے, اور جو جگ سو رہے اس کے کان میں زور سے بولی سبحان اللہ. اصل نیند جو ٹھنڈی کی وجہ سے, پیار سے کہہ دے سبحان اللہ. مگر اے میری ماں, اگر تیرا بیٹا نہیں مانتا ہے تو مت مانے. اے ماں, تیرا بیٹا نہیں مانتا ہے تو مت مانے. بد دعا مت کرنا. تیرا بیٹا اگر اپنی بیوی کو مانتا ہے تو مانے, مگر ماں بد دعا مت کرنا. ہاں ایک یاد رکھنا میری ماں, تیرا بیٹا نہیں مانتا ہے نا, میری بات سن لے, تو مصلی بچھا دینا, مصلی پہ کھڑی ہو جانا, رب کی بارگاہ میں دعا کرنا میرے مولا نماز کے بعد, اے مولا میرا بیٹا نہیں مانتا ہے, مولا میرے بیٹے کے دلوں میں ماں کی ممتا ڈال دے, ماں کی پیار دے دے, تاکہ ماں کی سکت کو بھی جانے, ماں کی عظمت کو بھی جانے, ماں کے مقام کو بھی جانے. اس لیے جوانو, اے میری ماں بھنڈو, خبردار خبردار, اپنے بیٹے کو بد دعا مت کرنا, بلکہ دعائیں دینا تاکہ تیرا دیوانہ بن جائے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مذہب اسلام. اب یہاں سے تھوڑا شروع ہونا چاہتے ہیں, ایمانداری سے بولیے, آپ یہاں سے بازار جاتے ہیں. تھوڑا سا خاص خاص بہت لچھے دار سننے کی ضرورت نہیں, اب پونٹ کی بات میں کرنا چاہتا ہوں. ایمانداری سے بولیے کہ گھر سے جب نکلتے ہیں آپ کی بیوی, آپ کی منموہا, آپ کے جانے, جب گھر سے نکلتے ہیں تو بیوی بولتی ہے سبزی لے لیجیے گا, ٹماٹر لے لیجیے گا, بینگن لے لیجیے گا, آلو لے لیجیے گا, ادرک لے لیجیے گا, مرچی لے لیجیے گا, ہے کہ نہیں؟ سبزی کھاتے نہیں کھاتے, تو بازار جاتے ہیں, نہیں جاتے. جب جاتے ہیں تو سائیکل ہے تو سائیکل اٹھائے, موٹر سائیکل ہے تو موٹر سائیکل اٹھائے, فور ویلر ہوتے فور ویلر چلے. لیکن ایمانداری سے بولنا, رسول پاک کی محفل ہے, جھوٹ مت بولنا. جب گھر سے نکلتے ہو تو کیا بیوی شراب کرتی ہے؟ بولیے بول, کھانا کھانا کرتا کا مجھے ایسے ایسے دیکھ رہا, مجھے باپ کجھر والا بول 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 بولو بولو. ارے سلام کرتی ہے, جو سچائی بولنا چاہیے, نہیں کرتی ہے جی, بولیے بھائی جان. نہیں ہاں سبحان اللہ, اچھے لوگ ہیں. ارے ہم لوگ سنی لوگ جھوٹ کہہ بولیں گے, موبائل میں بول لیتے ہیں, ہے کہ نہیں؟ موبائل میں بڑھیا بولتے ہیں, بولے کہاں ہے تو کٹک میں, گھر میں سنتا لے آرام سے ہے, کھراٹا لے رہا ہے کٹک میں, فرشتہ اٹھا کے پٹک دیا نا کٹک کے بدلے بولے گا. تو میں توجہ ہو ذہن حاضر رکھے, بتائیے آپ گھر سے نکلتے ہیں کیا بیوی سلام کرتی ہے؟ بازار کو جاتے بیوی سلام کرتی ہے؟ یہی بولتی جلدی جائیے گا جی, جلدی آئیے گا جی, بڑی گپی ہے جی, جدھر رہتے ہیں جی, ادھر رہ جاتے ہیں جی, سبزی لے آئیے گا جی, جلدی آئیے گا جی, جلدی جائیے گا جی, ٹھیک بول رہے نا جی؟ تو بولو نا جی, سبحان اللہ, آئیے گا جی, جائیے گا جی, کھائیے گا جی, مگر سلام کہاں گیا جی؟ ایسا ہوتا ہے, کچھ بہنیں, کچھ بہنیں ایسی بھی ہیں الا ماشاءاللہ جو اپنے شوہر کو گھر سے نکلتے وقت سلام کرتی ہیں. لیکن یاد رکھنا بہنو, جب بھی گھر سے شوہر نکلے تو بیویوں کو چاہیے کہ شوہر کو سلام کرے. اگر وہ سلام کرتی ہے تو شوہر سلامتی کے ساتھ بازار جائے گا, اسے کاٹا کر نہیں سکتا, کوئی حادثہ نہیں ہو سکتا, اس لیے بیوی نے سلامتی کی دعا دے دی. لیکن سلام کب کرے گی؟ رمضان آ رہا, عید, اور بولی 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 بقرعید, وہ بھی ایم لگا کر. کیا کہنا ہے, عید کے روز بڑا وہ بھی بڑھیا سوٹ لائے, ورنہ سیوئی تیتر بیتر ہو جائے.
बाल बच्चा कनपट्टी लाल हो जाए, इतना भयानक है। अगर बढ़िया सूट लाए तो ठीक है, गलत बोले बोली, अरे बोलन भाई, हाँ वो भी ईद के रोज ऐसे दरवाजे पे रहे, जैसे ईद के नमाज पढ़ के आइएगा दरवाजे पे रहे और मचलते रहे, और जैसे दरवाजे पहुंचे बोले सलाम, बोली वालेकुम सलाम। अरे अचानक हजरत अगर रोजाना घर जाए, एक बच्चा इन्हीं का बेटा अचानक बोले अब तो मैं कहना चाहता हूँ साल भर में एक बार दरवाजे के सामने अचानक बोले क्या हो रहा है, बोले हाय जी आपको कुछ बुझा रहा है जी, साल भर के सलाम है जी। क्या आपको क्या बुझा रहा है जी, आपको साल भर के सलाम है जी। लेकिन बहनों ईद और बकरीद वो भी बढ़िया सूट मिला तो, वरना मुंह इतना टेढ़ा हो जाएगा कि आपको पूछेगा हम क्या कर रहे हैं। मेरे दोस्त, मेरी बहनों से मेरी गुजारिश है, अपील है, शौहर जैसा भी लाए कपड़ा, शौहर जैसा भी लाए लेना, मुस्कुरा कर लेना, फातिमा का सुन्नत है, ले लेना, दिल को मत तोड़ना, अपनी औकात के बलबूते पे लाया है वो इंसान, मत उसे दिल मत तोड़ना, मुस्कुरा के लेना, जैसे भी लाए बड़ा अच्छा लाए है भाई है, जब ये कहे तो शौहर का सीना ऊंचा हो जाए, बोलो सुनो। इसलिए मैं आपसे भी गुजारिश करना चाहता हूँ, अच्छा बताइए ये लोग मेरी माँ बहने इधर बकरीद करती है जी, और बोले आप लोग कब कब करते हैं, आप लोग कब कब करते हैं, अच्छा बताइए शौहर का मर्तबा ऊंचा है बीवी, अरे डरते का है, उन लोग सोच रहा किधर वाला बोले, तो शौहर का मर्तबा रब ने ऊंचा किया, बोलो सुभान अल्लाह, शौहर का मर्तबा रब ने ऊंचा किया है, तो ऊंचा वाला काम करे। तो कितने लोग ऊंचा वाला जो सलाम करे उसे 70 ने किया, और जो सलाम का जवाब उसे जो सलाम करे उसे एक तारीख में 70 ने किया, एक तारीख 90 ने किया, एक तारीख में आए 100 ने किया। अक्सर उलामा 70 की बयान करते जो सलाम का जवाब उसे 10, तो 70 लीजिएगा कि 10 बोली, अरे बोलो ना 70 कितने लोग लीजिएगा, हम भी हाथ उठा दे, उठाई सुभान अल्लाह, उठाई ना सलाम, 70 लेने में नेकी लेने में हाथ नहीं उठता, सुभान अल्लाह। ए बेटा उठा रे कॉलेज फॉक्सी, उठा मेरे लाल, सुभान अल्लाह। तो पता चला कि 70 लेना है और 10 देना, कल से किधर समझ रहे हैं, हाँ अपनी बीवी जैसे जाइएगा और सलाम वाले बोले, जब मेरा रब कई बार इरशाद फरमाता कि शौहर का मर्तबा ऊंचा तो नेकी ज्यादा मेरा हो तेरा कम, अस्सलाम वालेकुम, और जैसी बीवी कल क्या अभी जलसे के बाद घर पहुंचे बोले अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, साल भर में एक बार सलाम कीजिएगा, वो भी आग बकाएगी इनको क्या हो गया है, एक बार सलाम कीजिएगा मुस्कुराएगी, वालेकुम सलाम। अब तो जवान तो जवान, चाचा जैसे आदमी अगर चाची को सलाम करे तो चाची बोले बुढ़िया बुढ़वा से ठिया गया है, 80 बरस 84 साल का बुढ़ा ये पहली बार सलाम कर रहा है, नाती पोता के बाद ये सलाम कर रहा है, तो मेरे दोस्त शर्माइए का मत, मेरे नबी ने, हम सबके नबी ने जब हजरत आयशा को जब नबी सलाम कर सकते हैं तो नबी का गुलाम सलाम क्यों नहीं कर सकता है, नबी की उम्मती सलाम क्यों नहीं कर सकता है, अली ये मर्तबा शेरे खुदा फातिमतुस्सहरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को जब मेरे अली सलाम कर सकते हैं तो अली का गुलाम सलाम क्यों नहीं कर सकता है, तो कल से किधर कितने लोग सलाम कीजिए, कल से बीबी को बताइए, इधर हाथ उठाइए देखना चाहते हैं, उठाओ ना बस, उठा पैगाम भी दिए कि अली का, उठा लो सभी, सब लोग शादी शुदा नहीं तो क्या होगा, हम दुआ करते हैं जल्दी शादी हो जाए, सुभान अल्लाह। तो पता चला कि कल से सलाम करें, जब सलाम करेंगे कभी झगड़ा नहीं हो, कभी लड़ाई ना, कभी लड़ाई नहीं हो सकती, झगड़ा नहीं हो सकता, इसलिए कि दोनों में सलामती की दवाएं चल रही है, इसलिए आपसे मेरी अपील है कल से चालू करें, मात्र 11 सलाम करें, कितना
जिधर साई है। सलाम अलैकुम। अब ये सोचे कि रोजाना सलाम करते हैं, आज आने दीजिए। जैसी दरवाजे पहुंचेगा बोलेगा सलाम अलैकुम, सलाम करेगी कि नहीं, सलाम चालू होगा कि नहीं। एक दिन सलाम कीजिएगा, दूसरे दिन सलाम कीजिएगा, तीसरे दिन सलाम कीजिएगा, चौथे रोज सलाम कीजिएगा, छठे रोज सलाम कीजिएगा। बीबी का गैर अच्छा उठेगा, वो बेचैन हो जाएगी, वो बेकरार हो जाएगी। मेरा शौहर सलाम करे, मेरा सरदार सलाम करे, मेरा आका सलाम करे, मेरा रहनुमा सलाम करे, मेरा पेशवा सलाम करे, आज आने दीजिए, पहले मैं सलाम करूंगी। सलाम चालू होगा कि नहीं होगा बोलिए। अब पता चला झगड़ा कर लियो, मान लीजिए खेत में काम करके दुकान से वापस आए और मूड खराब हो गया, काज अगर नहीं खाना बनाई होगी तो 2.5 किलो हथौड़ा दे देंगे। ऐसा होता है ना, मूड खराब होता है कभी कभी, होता है ना, जमा के देंगे। आज इतना बजे धूप बच गया नहीं बनाए, ऐसा इंसान है हम लोग, है फरिश्ता तो है ना, कभी तो ऐसा मूड बनता है ना, बनता है ना। अरे मुड़ी हिला रहे लोग, लेकिन नहीं बनता है, जमा कर देंगे 2.5 किलो हथौड़ा बरसा ही देंगे। लेकिन खुदा की कसम, जैसे ही दरवाजे पे कदम रखे हैं, बीवी की निगाहें आप पे पड़ी है, आपकी निगाहें बीवी के चेहरे पे पड़ी है, और जैसे पड़ रही थी कितने में बीवी मुस्कुरा के बोल उठी अस्सलाम वालेकुम। तो बताइए मारिएगा बोले वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह वरकातु, ठंडा जाइए, इत्मीनान हो जाइएगा, बैठ जाइएगा, जब बैठिएगा तो बोले कि खाना पीना बना, बोले थोड़ी सी देर है, बोले कोई बात नहीं चलेगा, इत्मीनान से हम बैठे। अगर नहीं सलाम की होती और जैसे कहते खाना बनाई है, बोले कि थोड़ी सी अभी देर है, बोले देर है तो किस बात का देर है, ये हो देर नहीं है, ले जमा के ले, क्या कर रही थी दिन भर में, है कि नहीं, पिटा था कि नहीं, मगर बारे सलाम जो जो नफरत को रोक दे, बारे सलाम, बारे सलाम जो भाई और भाई के दुश्मनों को मोहब्बत में मिला दे, बोलो सुभान अल्लाह, दुश्मन को भाई बना दे, बारे सलाम, बोलो सुभान अल्लाह। बेटा याद रखना, तू हाथ नहीं उठा रहा था स्कूल को जाना, मैं मानता हूँ तुम्हारी शादी नहीं हुई बीबी को नहीं करना, लेकिन सुन, जब तुम मदरसे को जाना, माँ को सलाम करके जाना, वह स्कूल को जाना, बहनों को सलाम करके जाना, चाचा को सलाम करके जाना, चाची को सलाम करके जाना, मोहल्ले से गुजरना, कोई भी नजर आवे, मर्दे मुसलमान नजर आवे, नबी का कलमा पढ़ने वाला आवे, नबी का सेनाई आवे, मुजाहिदे मिल्लत का सेनाई आवे, गौसे बंगाला का गोला मिल जाए, सलाम करना, जब गली से गुजरेगा, स्कूल जा रहा है, जब सलाम करेगा आते जाते में, तो घर वाले बोलेंगे, मोहल्ले वाले बोलेंगे, किसका बेटा है, बड़ा नेक लगता है, जब जब गुजरता है सबको सलाम करता है। जिंदाबाद जिंदाबाद, नारे तकदीर, नारे सर पैगाम इस्लाम। अब यहां से पॉइंटो, ये मेरी माँ बहने कही है कि कुरान पढ़ती है, बोली और आप लोग बोलने में लग जाते हैं क्या, कुरान शरीफ पढ़ती है माँ बहने, हाँ कुरान शरीफ पढ़ती है, रोजाना तिलावत करती है, वाह सुभान अल्लाह, धारावाहिक नहीं देखती है, हाँ सीनियर नहीं देखती है, गोपी बहू नहीं देखती है, ले धारावाहिक दे धारावाहिक, ले सीरियल दे सीरियल, ले चैनल दे चैनल, बदलने के पर बदलते रहे। अब बोले कुरान शरीफ पढ़ती है, बार कुरान शरीफ पढ़ती है कि नहीं, हजरत बहुत चार कुरान पढ़ते रहेगी तो कुरान पढ़ने में क्या पढ़ती है, हम ही पूछ रहे हैं इल्ला मा। लेकिन याद रखना ये बहनों, अपने घर को सजाना चाहती हो, अपने मुकद्दर को चमकाना चाहती हो, तो कुरान पाक को हाथ में ले लीजिए, इसलिए तू क्या कुरान पढ़ेगी, अरे मैदान करबला में बाबे हुसैन आवाज देते हैं, बेटी सकीना कुरान उठाओ, नन्ही सकीना है इमाम हुसैन कुरान लेके, सकीना को बुलाते हैं, बेटी कुरान लेके आओ, मैदान करबला है, सकीना कुरान लेके आगे बैठ जाती है, छोटी छोटी सी सकीना हाचल संभाली है, इमाम पाक मैदान करबला की बालू की रेतों में कहते बेटी आ जाओ, मैं तुझे करबला में कुरान सुनाऊंगा,
امام حسین قرآن شروع کرانے لگتے پڑھاتے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم علی اللہ میم جیسی پڑھانا شروع کرتے سکینہ پڑھتی جا رہی امام حسین کبھی قرآن کو دیکھتے ہیں کبھی سکینہ کو دیکھتے سکینہ کو دیکھتے ہوئے امام حسین کی آنکھوں سے آنسو آئے آنسو کے قطرے جب قرآن کے اوراق پہ ٹپک نہیں تھا کہ سکینہ نگاہیں اٹھا کے دیکھتی ہے تو بابا کی آنکھوں سے آنسو ہے سکینہ اٹھی اور بابا کے دامن پکڑی بولی بابا لوگ تو مدرسے میں کسی کی بیٹی یا بیٹا مدرسے میں پڑھتا ہے قرآن تو کوئی بابا آپ کی بیٹی تو مکے میں قرآن نہیں پڑھی بلکہ مدینے میں نہ قرآن شروع نہیں کی ہے بلکہ کربلا میں شروع کی ہے آپ کو تو خوش ہونا چاہیے بابا رو کیوں رہے ہیں بابا کہو نا بابا اتنے میں امام حسین جواب دیتے ہیں بیٹی میدان کربلا میں بیٹی تیرے بابا نے قرآن تو شروع کرا دیا ہے ختم کون کرائے گا ختم کون کرائے گا میں کہنا چاہتا ہوں اے میری ماں بہنوں قرآن کو پڑھو اور اپنے گھروں میں رحمت کی بارش لاؤ کہ تاکہ آج گھر لوگ کہتے ہیں مولانا صاحب میرا گھر باندھ دیجئے بولے کہا ہے برکتیں نہیں ایسا ہوتا ہی نہیں ہوتا ہاں برکتیں نہیں شیطان ہے تو شیطان میں تو صبح شام آپ کے گھر ہی میں گھومتا ہے گھومتا ہے کہ نہیں گھومتا آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹی وی چینل میں ماں بہن غور سے سنیں کہ چینل جب چلتا ہے تو اس میں شادی کیا ہوتی کہ نہیں نمک نمک سے عمر موہ چلتا کہ نہیں چلتا جب شادی ہوتی ہے تو اس میں آگ جلنے کے بعد اس میں پنڈت وہاں پر منتر پڑھتا ہے پڑھتا ہے جب پڑھتا ہے اس کو پڑھنے کے بعد سنگ پھونکتا ہے سنگ پھونکتا ہے تو میں پوچھنا چاہتا ہوں جس گھر میں ٹی وی جو مسلمان کے گھر میں سنگ کی آواز کس کے گھر میں ہے ہندو گھر میں ٹی وی آپ کے یہاں اگر تمہاری بیوی دیکھے گی اور آواز کھولو گے ہاں تو جب آواز وہ دھارواہک جب دیکھے گی میری ماں بہنیں تو اس دھارواہک میں ٹی وی میں دیکھ رہا ہے کہ اگنی ہے وہ لڑکی پھیرا لگا رہی ہے دولہا وہ جس کے پتی وہ کیا نام ہے کپڑے کو باندھ کر کے پھیرا سات پھیرا لگا رہا ہے اس وقت پنڈت وہ منتر پڑتا ہے آپ کے گھر میں ٹی وی چلے اور آواز آپ کے گھروں میں پھیل آواز گونج آپ کے کمرے میں گونج رہے مکان میں گونجے اور کہیے گا کہ غیر کے یہاں آپ کے گھر میں منتروں کی آواز ہے آپ کے گھروں میں کہہ لیجئے کہ وہ سنگوں کی آواز ہے آپ کے گھروں میں قرآن کی آواز ہونی چاہیے دادا میں کہتا ہوں ارے سنکاچاریہ نے قرآن پڑھ کے بتا دی کہ قرآن میں ہے کیا بولو سبحان اللہ پنڈت راجندر پرساد ریڈیو سسرامی نے کیا کہا ہے ایک شیر ملاحظہ فرمایا نبی کے آوانا پنڈت راجندر پرساد لکھتے ہیں کہ نبی کے آوانا کھیتا خالی آنا آلی شاہ لاگیلا اور آقا ساوا سے تھاراتی مہان لاگے لاگیلا اور نبی کے آوانا کھیتا خالی آنا آلی شاہ لاگیلا اور نبی کی میٹھی میٹھی بولی ہو بولے قرآن لاگیلا او قرآن لاگیلا ایک شیر بڑا اچھا شیر انہوں نے لکھا کہ ابو جہل مٹھی میں کنکر جو لایا تو ساری کار نے اس کلمہ پڑھایا یہ معجزہ دیکھا ابو جہل تو پریشان لاگیلا وہ پریشان لاگیلا بتانا مقصد یہ ہے مسلمانوں کہ اپنے بچوں کو قرآن پڑھائیے یہ بچے ہیں یاد رکھنا اگر تم جس ملک میں رہتے ہو جس ہندوستان میں رہتے ہو اپنے بچے کو دینی تعلیم بھی دیجئے اور دنیاوی تعلیم بھی دیجئے اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دیجئے آج میں آج کے سامنے کچھ باتیں اور کرنا چاہتا ہوں آج ہماری قوم کی بیٹیاں دو پہلو پہ در بدر کی ٹھوکر کھا رہی ہیں ہر جگہ پر نہیں کبھی کبھی تو آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے کہ موبائل کے ذریعے سے ہماری
हमारी कौम की बेटियां कैरों के साथ भागने पे मजबूर हो जाती है। ये मोबाइल के जरिए है, कुछ लड़कियां ऐसी भी है जो मोबाइल के जरिए से दो वजह से हमारी कौम की बेटियां दर बदर की ठोकरें खा रही है। एक वजह वो मोबाइल है और एक वजह है जिस दिन से मुसलमान डिमांड करना शुरू कर दिया है, हाथ फैलाना शुरू कर दिया है। मैं पूछना चाहता हूँ कौन सी किताब में पढ़े हो डिमांड करना, कौन सी शरीयत में देखा है कि गर लड़की के पाप से गरीब गरीब लड़की के पाप से हाथ फैला के भीख मांगने का। आप उस लड़की के पाप से भीख मांगते हैं, कोई गाड़ी मांगता है, कोई हीरो होंडा मांगता है, कोई पैसा मांगता है। वो गरीब जो बड़ी अरमान से बेटी को पाला है, बड़ी प्यार से बेटी को पाला है, अब उस इंसान के सामने हाथ फैलाते हैं। मैं पूछना चाहता हूँ मुसलमानों, आज हमारी कौम की बेटियां जो गरीब बच्चियां हैं वो छुपके छुपके रोती है, जो गरीब बेटियां हैं, जो गरीब लड़की के पाप, जो बाप गरीब है, वो जो रेशा चलाने वाला मजदूर की बेटी है, रेशा चलाने वाला वो पर गरीब, जिसके पास बेटियां है बेटे नहीं है, जिसके पास बेटा है वो फक्र करता है। गौर से सुनो, मैं कहना यह चाहता हूँ, आज हमारी कौम की बेटियां मजबूरी ये है कि आज वजह यह है। मौलाना कहोगे कि वो मोबाइल के जरिए से, आज से 15 साल मेरे यहाँ मोबाइल नहीं था, मेरे पास नहीं था, आपके पास नहीं थे। मैं मानता हूँ मोबाइल सहूलियत की चीज है, इंटरनेट का जमाना है, मैं मानता हूँ। लेकिन मेरे दोस्तों खबरदार, उन बच्चों को ना दिया जाए जो बच्चा अभी शादी शुदा ना हो, उन बच्चों को ना दिया जाए। इसलिए अच्छे अच्छे लोग मोबाइल के जरिए से भटक जा रहे हैं। अरे हम और आप किस खेत के मूली है, कह लीजिए कि अच्छे क्या अल्लाह के वली शैतान के बहकावे भटक जाते हैं। याद रखें अपने ये मुसलमान जो आज हम लोग कहलाते हैं, बड़ी खुशी की बात है, मगर एक बात याद रखने कि डिमांड मत कीजिएगा। आज वो बच्चियां रोती हैं जो बड़े बड़े घराने की बेटियां की जब शादी होती है पैसे वाले की, तो वो गरीब बच्चियां सिसक सिसक के रहती है, काश मेरे बाबा भी मालदार होते, काश मेरे बाबा भी पैसे वाले होते तो मेरे हाथ में हल्दी लगे, मैं भी दुल्हन बन जाती, मैं भी सुहागन बन जाती, मेरी भी शादी हो जाती, मैं भी ससुराल चली जाती, मेरा भी घर बस जाता। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ ये डिमांड करने वालों, गौर से सुनना, डिमांड करना नाजा जो हराम हराम है। अगर बाप मांगता है तो बाप गुनहगार है, भाई मांगता है तो भाई गुनहगार है, बहन मांगती है तो बहन गुनहगार है। जो भी डिमांड करता है, डिमांड करना नाजा जो हराम। इसलिए दोस्तों खबरदार, कोई नहीं भागेगा। लाओ नारायण रिसाला। देखिए कितने लोग जा रहे हैं उनको देखिए, तो कौन लोग अच्छा मौका मिला आप लोगों को, बहुत अच्छा मौका मिला। जाइए जाइए जाइए, देर मत कीजिए, बैठिए बैठिए बैठिए, बस 10 मिनट 2 मिनट बैठ जा मेरे भाई, बैठ जा चचा, थोड़ा सुनिए मेरे ये बच्चा को सुनिए चचा, थोड़ी देर में बोलना चाह रहा हूँ, मुख्तसर में खास बातें में बोल रहा हूँ। इसलिए डिमांडें बंद कर दीजिए। कुछ लोग आज ऐसे, लड़का का बाप इतना खतरनाक होता है कि लड़की के बाप से कहता है संदीप साहब हम क्या मांगेंगे, काहे मांगेंगे संदीप साहब, हम तो जान ही रहे अपन बेटिया को हीरो होंडा देवे की जगह, काहे मांगेंगे संदीप साहब अपन बेटिया को सोफा सेट देवे की जगह, हम काहे को मांगेंगे संदीप साहब आप अपनी बेटिया को फ्रिज देवे की जगह, हम काहेल मांगेंगे। ऐसे बोल रहा है, सब लिया हुआ बेटा खरीद कर रख दिया है, देवे कीजिएगा देवे कीजिएगा, ऐसा होता नहीं होता, ऐसा होता। और लड़का का बाप बोलता क्या बोले, फला जगह 1,75,000 बोल रहा था, जैसे लग रहा है कि बैल बेच रहा है ना, बिल्कुल ऐसा होता नहीं होता भाई। इसलिए खुदा के वास्ते डिमांड मत कीजिए, जो डिमांड किया वो मालदार हुआ है, करोड़पतिया बना है। मान लीजिए कि जो डिमांड किया हीरो होंडा, ठीक है, लड़की के बाप ने दे दिया, फ्रिज मांगा फ्रिज दे दिया, सोफा सेट देने के बाद सब कुछ दे दिया, 15 दिन के बाद बेटा जुदा हो गया, अलग हो गया, फर्क हो गया, इलाहाबाद हो गया, तो बताइए फ्रिज का पानी कौन पिएगा, बुढ़वा पिएगा,
कुटाएगा कौन खबर में फरिश्ते किसको मारेंगे सीरीज ले सफा सेट ले अच्छा मोटरसाइकिल और हीरो हंडा का धुआं कौन उड़ाएगा बेटा उड़ाएगा बुढ़वा बेटा झूठों नहीं पिटाएगा बुढ़वा जी फरिश्ते वैसे मारेंगे बहुत मारेंगे तू ही मुंह खोला था ले यही वाला हीरो हंडा ले सफा सेट ले गरम पानी नहीं नरम पानी ले इतना पीटेंगे फरिश्ते उसका जवाब नहीं है लेकिन कहना यह चाहता हो खबरदार खबरदार अपनी बेटियों को दरबदर की ठोकरें मत खाने दो कम की बेटियों को दरबदर की ठोकरें मत खाने दो आज अखबारों में पढ़ते होंगे जिसका नाम मदीना खातून है जिसका नाम गुलशन खातून है उस बच्चियों का नाम देखने के बाद उसके बाद बगल में किसी और का नाम होता है। मैं पूछना चाहता हूँ मुसलमानों जो दूसरे का नाम हो जाए अखबार आप पढ़ रहे हैं एक ना एक तरफ आपका मदीना खातून नाम लिखा है दूसरे तरफ नाम पढ़ के पांव तले जमीन निकल जाएगी आंखों से आंसू आएंगे सोचने पे मजबूर हो जाएंगे और बोल उठेंगे काश ये लड़की अगर मिल जाती तो मैं गोली मार देता इसने पूरे मुसलमान के नाम पे कलंक लगाई है। अरे तू उसे गोली क्यों मारेगा उस लड़की को अरे अपने जमीर पे गोली मार तू डिमांड बंद कर दिया होता वो लड़की डर बदर की ठोकर नहीं खाती गैरों के साथ नहीं इसलिए मुसलमानों डिमांड अच्छे कितने लोग करिएगा अगर हाथ उठाए तो डिमांड कितने लोग करिएगा डिमांड कितने लोग करिएगा पूरा सुधर गए कितने लोग डिमांड नहीं करेंगे जरा हाथ उठाइए तो सुभान अल्लाह पूरा उठाओ ले लिया आप भाई साहब उठाई नहीं बहरहाल तो मैं अर्ज करना चाहता हूं आखिरी एक पॉइंट सलाम चालू सलाम चालू में झगड़ा होगा छोटे छोटे बच्चे माँ बाप को सलाम करेंगे ऐसा अभी दौर हो गया है कि मान लीजिए मेहमानी आप चले गए रिश्तेदार ससुराल गए और जैसी पहुंचेगा तो गोद में जो बच्चा रहता है ना छोटा सा बच्चा वो नाना बोल सकता मामू बोल सकता भाजा बोल सकता भैया बोल सकता चचा बोल सकता वो बच्चा को माँ हाथ पकड़ती है और जब बच्चा जाने मेहमान जाने लगे तो इसको हाथ पकड़े बोल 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 बेटा बोल टाटा टाटा बोल मामू टाटा बोल बारे टाटा पूरे झारखंड नहीं पूरे उड़ीसा घुमा देगी उसका हाथ नहीं ये होता नहीं होता मगर काश ये मेरी बहन तो अपने बेटे को कहती होती ए बेटा बोल ना मामू जान जा रहे हैं ए लाल बोल ना अस्सलाम वालेकुम मामू जान को कह देना नाना जान को कह देना बेटा बोल ना मेरे लाल बोल ना मेरे प्यारे खुदा की कसम वो बच्चा तू तड़ा थी सुभान से अगर वो बच्चा बोल उठे नाना जान अस्सलाम वालेकुम माही के गोद में बच्चा है 70 रेखिया ले लिया नाना को 10 दे दिया क्या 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 इसलिए मेरे दोस्त माँ बहनों से मेरी अपील है कि बच्चों को टाटा माटा मत कहिए स्कूल जाए ये सिखाइए बेटा घर से निकलो तो माँ को सलाम करके जाना टाटा मत कहना ए बेटा टाटा मत बोल घाटा हो सकता है सलाम बोल तो सलामती के साथ जाएगा कांटा भी नहीं तुझे गड़े इसलिए मेरी माँ बहनों से मेरी अपील है कि अपने बच्चों को सलाम सिखाएं सलाम पढ़ने और बोलने का तरीका सिखाएं इसलिए अपने बच्चे को दीनी तालीम दे ताकि बच्चा माँ की ममता को भी जान सके बाप की शफकतों को पहचान सके और डिमांडे बंद कर दीजिए एक पॉइंट और अभी स्टॉल चला है स्टॉल चला है स्टॉल स्टॉल समझते हैं अरे लड़कियां जो बांध रही है ना कहां से बांधती है क्या स्टॉल ये जो यहां बांधती सिर्फ आंख दिखाई देता मैं पूछना चाहता हूं कहां से चला बताओ मेरे माल सुन करके बोल रहा है बुढ़वा चचा बोल रहे एक तकरी और सुने मेरी तो बंबई से चला और कौन बांधती थी वो लड़कियां जो गलत जगह पे जाया करती थी ताकि बाप ना पहचान सके भाई ना पहचान सके रिश्तेदार ना पहचान सके ईमानदारी से बोलिए यहाँ पर वो लड़की उधर से स्टॉल बांध करके पार हुए बाप यहाँ मौजूद रहे बैठे रहे मौलाना साहब के साथ गप सड़क कर रहे बातचीत हो बातचीत के दौरान में वो बेटी लड़की पार हो जाए बाप पहचान पाएगा कि मेरी बेटी पार नहीं इधर से गुजरी नहीं क्योंकि स्टॉल इस तरह बांधती है पता ही चलता है कि इसकी बेटी है या इसकी नहीं समझ पाइएगा नहीं समझ पाएगा आप लोग इधर नहीं समझ पाते हम लोग समझ जाएंगे है कि नहीं हाँ किसकी बेटी है या पता नहीं किसकी बेटी है हमारी बेटी है किसकी बेटी है तो ये हमारी हमारी कौम की बेटियां भी स्टॉल बांध रही हैं और गैर मुस्लिम की बेटियां भी
स्टॉल बांध रही है। अब मैं पूछना चाहता हूँ यहाँ से कटक इम्तिहान देने के लिए या जहाँ स्टेशन हम लोग उतरे, क्या नाम, जाजपुर, जहाँ पर हम लोग उतरे, तो जाजपुर यहाँ से लड़के जाएंगे बस से, मान ली बस के चार लड़कियाँ जा रही है इम्तिहान देने, वो मैट्रिक का हो, ये बीए का हो, ये एमए का हो, यहाँ तक कि कुछ लड़के भी नौजवान इम्तिहान देने जा रहे हैं, बस में खड़े हो गए, इम्तिहान तो देना है, जा ही रहे हैं, लड़कियाँ देर में पहुंची इसलिए कि पहले से सब लोग सीट में बैठे हुए, कुछ लड़के खड़े हो गए, लड़कियां भी खड़ी हो गई, हजरत भी घर से निकल, हजरत भी वहां जा रहे थे, कुछ शायर भी लोग जा रहे थे, कुछ यहाँ के गाँव के नौजवान भी गाड़ी में सीट में बैठे हैं, मगर लड़कियां बांधी है, स्टॉल बांध करके खड़ी है। मैं पूछना चाहता हूँ इसलिए कि जब स्टॉल लेकर के वो बच्चा स्टॉल बांधी खड़ी है, मैं पूछना चाहता हूँ क्या आप सीट दे सकते, नहीं देंगे, क्या नकीब अहले सुन्नत देंगे, नहीं देंगे, क्या मजहर हुसैन साहब देंगे, नहीं देंगे, ये कह लीजिए कि ये सारे साजिद वगैरह देंगे, नहीं देंगे, ये सारे गुलामा देंगे, नहीं देंगे, क्यों नहीं देंगे, का मौलाना पता नहीं किसकी बेटी है, लेकिन उसी जगह पर जो बच्चिया समुद्र गाड़ी में खड़ी है बस में, मगर उसी बस में वो कुछ लड़कियां हैं जो चेहरे पे नकाब लगा कर खड़ी है, इमाम खड़े हो जाएंगे, इबादत नकी मेरे सुने सोचेंगे कि मेरे सामने नकाब पोष बच्ची खड़ी रहे, मैं बैठ के जाऊं, ये मेरे ईमान की गैरत नहीं कि मैं बैठ के जाऊं, इसलिए बहन बैठ जा, मैं खड़ा होके जाऊंगा। इसलिए मेरे दोस्तों अपनी बच्चियों को स्टोल नहीं निकाब दो, ताकि दुनिया के हर मजहब के मानने वाले लोग कहने पे मजबूर रह जाए कि कौम मुस्लिम की बेटी जा। और याद रखना ये निगाहें कुरान पढ़ने और मस्जिद को मस्जिद के मीनारों को देखने के लिए और इबादत करने के लिए अल्लाह ने बनाया, कभी भी किसी कौम की किसी गैर मुस्लिम की बेटियों पर निगाहें मत डालना। कलमा पढ़ने वाला नबी का दीवाना कहलाने वालों, मुजाहिदे मिल्लत का सेनाई कहलाने वालों, जवानों खबरदार, वो खा हिंदू की बेटी हो या ईसाई की बेटी हो, किसी मजहब की बेटी हो, खबरदार कभी उंगली मत उठाना, निगाहें मत दे उठाना, अरे उठाना तो बहन समझ कर उठाना, माँ समझ कर उठाना, खबरदार कभी गलत निगाहें मत उठाना। यही वो काम है जब मक्के के सरजमीन पे, मदीने के सरजमीन पर जब यहूदियों नसारा अपनी बेटियों को तिजारत करने जब जाते थे तो अपनी बेटियों को मुसलमान के यहाँ छोड़ कर जाते थे, और ये कहते थे कि मुसलमान अपनी जान की बाजी लगा सकता है लेकिन किसी की इज्जत पे कभी खिलवाड़ नहीं कर सकता। इसलिए आज हमारी वो बच्ची जिस बच्ची को इज्जत को तार तार कर दिया गया, जिसका नाम आसिफा, आसिफा जो बच्ची छोटी सी थी, बच्ची जंगल में टहलती रही, जालिमों ने बेदर्दी के साथ उसे पकड़ लिया, मां चीखती होगी बाबा बचा लो, बाबा संभालो, बाबा बाबा मेरी माँ कायम चीखी रही, मगर जालिमों ने जुल्म के हद कर दिया है। मैं इतना कहूंगा ऐसा काम जिस जालिमों ने किया है, मौला उसे फांसी तक उसे पहुंचा दे, अल्लाह उसे फांसी उसे दे सरकार। हर मर्द मुसलमान ये कहे मोदी सरकार से जो जुल्म किया है उस तरह सजा उसकी होनी चाहिए। कोई भी मजहब की बेटियां हो किसी की इज्जत से खिलवाड़ कभी मत करना। मैं आपको पैगाम देता हूं का वो बेटी गौसे आजम का दामन, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छे लोग हैं, अभी लग रहा है जलसा शुरू हो गया, जरा झूम के बोले सुभान अल्लाह, जरा प्यार से बोले तो हजरत मेरे सरकार जब मेरा से वापस आए तो हजरत आयशा से मेरे सरकार जब करीब पहुंचती हजरत आयशा को, हजरत आयशा मुस्कुराती, मेरे सरकार भी मुस्कुराए, मेरे आका ने फरमाया ए आयशा मांग, क्या मांगना चाहती है, आज जो भी मांगेगी आज मैं दूंगा, मांग क्या मांगना चाहती है। खुदा की कसम हजरत आयशा अर्ज करती है या रसूल अल्लाह जो भी मांगोगी आप देंगे, कहा मांग के तो दे,
इतना कहना था। अगर मेरी माँ बहनों को कहा जाए, अगर आप अपने घर में अपने बीवी से कहिए कि आज मांग, आज जो भी मांगेगी आज बंदा देगा, मांग क्या मांगती है, तो बीवी बोलेगी सुनिए ना दो भरी सोना ला दीजिए, सोना की सेवा, सोना चांदी, सोना चांदी, सोना चांदी, सोना कुछ नहीं, यही बोलेगी। मगर हजरत आयशा मांगती क्या है, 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 बोलो सुभान अल्लाह। आज आज अगर हम अपनी बीवी को बोले कि मांग क्या मांगना चाहती है, आज मूड में है, वो राम करके आया हो, माल लेकर आया हो, तो आप राम करके हम ही बोलेंगे ना, वो बोलेंगे है कि नहीं, समझ रहे हमको सोना चाहिए, चांदी चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, ये होता मगर हजरत आयशा है। भाई बोलो सुभान अल्लाह। हजरत मेरे आका फरमाते हैं आयशा मान क्या मांगना चाहती है, आज जो भी मांगना चाहती मांग, जो भी मांगेगी आज मोहम्मद देगा, मांग क्या मांगना चाहती है। हजरत आयशा कहती है या रसूल अल्लाह अगर इजाजत हो तो क्या मैं अपने बाबा से मशवरा करूं। हाय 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 मेरे आका फरमाते आयशा मैं समझ गया, मेरे यार से मशवरा करना चाहती तो जा। अब वहां सदरते आयशा जाती है बड़ी तेजी के साथ, दौड़ती चली जा रही है, आप रही है, मुस्कुरा रही है, सरकार बोले हैं जो मांगेगी, भाई क्या मांगूंगी, बाबा से पूछूंगी तब मांगूंगी, बाबा से पूछूंगी तब मांगूंगी, मचलती जा रही। इतने में हजरत सिद्दीक अकबर अपने मकान में हैं, हंसते हुए अंदर जा दाखिल होती है, मेरे आका सिद्दीक अकबर के बारगाह में हजरत आयशा सलाम करती, अर्ज करने के बाद कहती आयशा क्या बात है बेटी, बड़ी मुस्कुराते हुए आई हो, क्या बात है कहो। इतना कहना हजरत आयशा कहती है ए बाबा मेरे पैगंबर इरशाद फरमाए हैं, ए आयशा मांग क्या मांगना चाहती है, आज जो भी मांगेगी आज मैं दूंगा मांग। इतना कहना था खुदा की कसम हजरत आयशा जवाब देती है, हजरत सिद्दीक अकबर जवाब देते हैं ए बेटी मेरे पैगंबर ने ये कहा है जो भी मांगना है मांग, कहा हाँ बाबा। इतना कहना था कहा बेटी तू अगर मुझसे मशवरा लेना चाहती तो सुन जा और कहना या रसूल अल्लाह ए मेरे आका आप मेराज में गए अल्लाह से राजो न्यास की बातें हुई उसमें से एक बात मुझे बता दीजिए ए बेटी जा यही मांग। ये बेटी जा यही मांग। हजरत आयशा वहां से चली है, जैसी चलने लगी तो मेरे आका फरमाते सिद्दीक अकबर फरमाते हैं ये बेटी याद रखना नबी जो बताएंगे फिर मुझे बताना। बोलो सुभान अल्लाह। अब वहां से आयशा चली है तेजी के साथ भागती चली जा रही है। हजरत आका दो जहां सरवरे कौनैन की बारगाह में पहुंचते हैं पहुंचती है इतने मेरे आका सरवरे कौनैन इरशाद फरमाते आयशा आ गई, कहा सरकार आ गई, कहा मेरे यार ने क्या मशवरा दिया, मेरे यार ने क्या मशवरा दिया, ये आयशा बोल। इतना कहना था हजरत आयशा कहती है या रसूल अल्लाह ए मेरे आका आप मेराज में गए राजो न्यास की बातें हुए उसमें से सरकार एक बात बता दीजिए मैं यही मांग रही हूँ। इतना कहना था मेरे नबी मुस्कुरा उठे और फरमाते मेरे यार ने मांगा भी तो दुनियावी बल्कि नहीं बल्कि वहां की बातें मांगा है। ये आयशा सुन मेरे रब ने फरमाया है कि एक इंसान गौर से सुनिएगा रब का ऐलान है कि एक इंसान दूसरे इंसान के दिल को जो जोड़ता है अल्लाह ताला उस इंसान को बगैर हिसाबों किताब किए हुए अल्लाह जन्नत अता फरमा देता है। पता ये चला आज मुसलमान एक भाई दूसरे भाई में झगड़ा पे झगड़ा है, आज एक इंसान दूसरे इंसान को देख नहीं पाता है जो हसद जदा है, हसद करता है, कीना रखता है, गालियां रुस्वा कर रुस्वा रुस्वाओं के जरिया बन चुका है मुसलमान। इसलिए मैं आपसे मेरी गुजारिश है कि पता ये चला मालूम हुआ कि एक इंसान दूसरे इंसान के दिल को जोड़ता जो है अल्लाह ताला उस इंसान को बगैर हिसाब किताब की हुए अल्लाह उसे जन्नत अता फरमा देता है। एक पॉइंट और कह दूं कि मेरे दोस्त जो इंसान दिल को तोड़ता है वो इंसान कहां जाएगा, जो दिल को जोड़े वो जन्नती, जो दिल को तोड़े समझ जाइए वो कहां जाएगा। ये खबर अबू बकर सिद्दीक तक पहुंचती है तो हजरत सिद्दीक के बरजारों का तार रोने लगते हैं। इसलिए मेरे दोस्त मैं आपसे मेरी गुजारिश है कि आप नमाज पढ़ने की कोशिश करें। माँ बहनों से मेरी अपील है कि मेरी माँ बहने सीरियल ना देखें, टीवीयां बंद कर दीजिए, टीवी मत देखिए, सुबह शाम कुरान पढ़िए, छूना भी सवाब है, कुरान को छूना भी सवाब है, देखना भी सवाब है, पढ़ना भी सवाब है। कुरान पढ़ने से आँख की रोशनी
रोशनी बढ़ सकती है, टीवी देखने से आँख की रोशनी जा सकती है, इसलिए कुरान पढ़ने से बरकतें होगी और टीवी खोलने से बरकतें जाएगी। इसलिए माँ बहनों से मेरी अपील है कि आप इस पे अमल करने की कोशिश करें। मैं आपसे अपील करूंगा कि खबरदार खबरदार दीवाने बंद कर दीजिए ताकि कम की पेटियां दर बदर की ठोकर ना खाए, और अपने घर में सलामती चाहते हो, अपने घर में रहमत का भवन बरसाना चाहते हो, जिंदगी में निखारे पैदा करना चाहते हो तो सलाम चालू करो। जब सलाम चालू करोगे तो खुदा की कसम कभी झगड़ा नहीं होगा, दुश्मन भी अपना हो जाएगा, अब दुश्मन भी अपना हो जाएगा। इसलिए सलाम पेश करें। और शर्त यह है कि आज का नौजवान कभी ताश खेलने में मशगूल रहता है, कभी लेता भी है, कभी लेता समझते हैं। हाँ, बस दो मिनट और बोल सकते हैं। एक जगह हम तकरीर करने गए गारहू शरीफ। गारहू शरीफ में तकरीर करने गए तो गौसे पाक की जो बयान था मैंने किया, तो मैंने तकरीर के दौरान में कहा गौस पिया, खाजा पिया, वारिस पिया, कुतुब पिया, साबी पिया, गौस पिया, खाजा पिया, वारिस पिया, कुतुब पिया, साबी पिया, पिया पे पिया है ना। तो जो तकरी खत्म हो गई, मस्जिद बारिश हो गई थी, मस्जिद के अंदर प्रोग्राम था, मस्जिद बाहर निकले तो एक इंसान दरवाजे सामने मचा, निकाला 100 रुपया का, मौलाना लो। तो हमने कहा दो, अब दिया तो हमने कहा भाई देना ही था, अंदर रहता यहाँ क्यों दिया। कहा कि मौलाना आपने क्या कहा है, गौस पिया, आज तक बहुत तकरीर सुने लेकिन इसी तकरीर नहीं सुने। बोले क्या सुना है तू? बोले गौस पिया, खाजा पिया, वारिस पिया, कुतुब पिया, इतने बड़े बड़े लोग पिया तो हम अदवा अगर एक बोतल पिया तो काफी। वो का तूने महुआ वाला पिया, तू तो कचड़ा पिया, मेरे गौस ने पिया है तो शराबे तहूरा पिया है, गरीब नवाज पिया है शराबे तहूरा पिया है, मुजाहिदे मिल्लत पिया है शराबे तहूरा पिए है, तूने पिया है तो महुआ वाला पिया है, कचड़ा पिया है। मेरे दोस्त अल्लाह का फजल हो गया कि उस दिन से वो तौबा भी किया और कभी नहीं पिया। इसलिए आपसे मेरी गुजारिश है कि हुक्म ये है कि शराब का कतरा जिस्म में गिर जाए उस जगह के जिस्म के गोश्त को काट कर फेंक दो, जो पीता वो कहां कहां काटेगा। इसलिए जवानों अगर तुमसे गलती भूल चुक हुई है तो खुदा जान रहा है, तू खुदा को हाजिर नाजिर समझ करके ये अल्लाह तेरे महबूब पाक के महफिल में तौबा करता हूँ, कभी अपने हाथ में शराब को हाथ में नहीं लूंगा, मौला हमसे भूल हो गई है, मौला तू माफ कर दे, ये अल्लाह हमने डिमांड की है, मांगी है, मौला आइंदा हम अपने बेटे के शादी करेंगे कभी हाथ नहीं फैलाएंगे, मौला कभी किसी को नहीं सताएंगे, किसी के दिल को नहीं तोड़ेंगे। इसलिए आपसे मेरी अपील है कि डिमांड बंद कीजिए, और ये मस्जिद है इबादत करने के लिए, अल्लाह का घर है, नमाजें पढ़िए। अच्छा नमाज कितने लोग पढ़िएगा? सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह। खास तौर से नौजवान कमेटी को गुजारिश है कि इतने उलमा को बुला कर अगर ये नमाज नहीं पढ़ेगा तो क्या फायदा, खर्चों कीजिएगा, खाली सुन सुन के सुन्नी बनिएगा, सुन्नी बनिए तो टनाटन सुन्नी बनिए, टीटीएस बनिए, पक्का नमाजी बन जाइए, और कोई ताना दे कहना रे तू कोई और नमाजी, तू नमाज और पढ़ता, हम तो हुसैनी बन के नमाज पढ़ रहा है, तू यजीद तो वो भी नमाज पढ़ता था, बल्कि वो भी यजीद नमाज पढ़ता था और हुसैन भी करबला में पढ़े, मगर दोनों नमाजों में फर्क ये है कि देखो हुसैन जन्नत में जाएंगे, ये हुसैन जन्नत का सरदार है, नौजवानों का सरदार है, यजीद का नामो निशान मिट चुका। इसलिए आला हजरत फरमाते हैं तुमसे और जन्नत से क्या मतलब, मुनाफिक दूर हो, हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूलुल्लाह के। इसलिए मुसलमानों नमाज पढ़ो, नमाज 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 है, इसलिए कि नमाज वो है जो नमाज नहीं पढ़ेगा रोजे महशर के दिन, रब का हुक्म होगा रोजे महशर के दिन अहले महशर से कि मेरे बंदे सजदा करो, जो नमाज नहीं पढ़ेगा उसकी कमर टाइट हो जाएगी, वो झुक नहीं पाएगा, रब फरमाएगा ये छट गए, ये झुक नहीं पाया, इबादत नमाज नहीं पढ़ता था, इसे जहन्नम
में डाल दो तो जब नमाज पढ़ोगे तो खुद ब खुद तुम्हारे कमर छुप जाएगी। बोलो सुभान अल्लाह। और अगर नमाज नहीं पढ़ोगे तुम्हारी कमर टाइट हो जाएगी, तुम बोल नहीं सकते हो। इसलिए मैं आपसे मेरी गुजारिश है कि मेरी माँ बहनों से मेरी अपील है, ए मेरी बहनों, फातिमा की कनीज बन जाओ, उम्मे लैल की कनीज बन जाओ, सकीना की कनीज बन जाओ, शहर वालों की कनीज बन जाओ, मैदान करबला की वो नंदी सकीना, मैदान करबला में वो सकीना की कनीज बन जाओ, वही सकीना है मैदान करबला, वही सकीना। खुदा की कसम वो तारीख मुझे याद है, वो पहलू मुझे मैं पढ़ता हूँ तो आंखें नम हो जाए, वही सकीना है जो मैदान करबला में इमाम हुसैन मैदान करबला में कहा सजदे में सर रखे और सजदे में सर रखकर इमाम हुसैन ने पैगाम दिया है, ए मेरे नाना के कलमा पढ़ने वालों, ए हुसैन के नाम लेने वालों, याद रखना हुसैन के नाम लेने वालों, देख हुसैन सजदे में सर को गर्दन को कटा रहा है। मेरे दोस्तों सिमर ने जब गर्दन पे तलवार चली है चलाई है, मेरे दोस्तों गर्दन कटी है, सर अलग हुआ, जो जिस्म अलग होने के बाद इमाम हुसैन के जिस्म में घोड़े दौड़ाए गए, खेमे जलाने के बाद मेरे दोस्तों रात की 1 बजे वही सकीना है, नन्ही सकीना है। बात आई है तो एक पॉइंट में बता दूं, वो छोटी सी सकीना रात के सन्नाटे में तन्हा मैदान करबला में सो चली जाती है। खेमे जल चुके थे, आधा खेमा बन चुका, आधा खेमा जल बचा हुआ था, जले हुए बचे वो जलने से बचा हुआ था, उसी आधे खेमे में आधे कनात में हजरत ज़ैनब शहरबानो उम्मे लैल और हमीदा वो जो मुस्लिम बिन नकील की बेटी हमीदा उसी खेमे पे मौजूद थी। मगर जब सब सो गए थे, थके मके थे, ज़ैनब की आंखें लग गई है, शहरबानो की आंखें लग गई है, हमीदा की आंखें लग गई है, हा हा ज़ैनुल आबिदीन जो इमाम हुसैन के बेटे हैं वो भी आंखें उन्हें लग गई है। मगर रात के सन्नाटे में रात 1 बजे वो छोटी सी बच्ची है सकीना, सबकी आंखें लगी मगर नन्ही सकीना नहीं सोती। छोटी सी सकीना उठी और आहिस्ता आहिस्ता मैदान करबला में पहुंचती है, आहिस्ता आहिस्ता जाती है जहां पर मैदान करबला के बालू की रेतों में कहीं कहीं खून जमा है, सकीना के पांव पड़े तो सकीना बोल उठी, ए शहीदों मुझे माफ कर देना, मैं जान कर तेरे लहू में कदम नहीं रखती हूँ, मेरे पांव पड़ गए माफ कर देना, मैं सकीना हूँ, मैं हुसैन की बेटी हूँ, माफ कर देना। फिर आगे चलती है जहां कहीं कहीं बालू की रेतों में खून जमे हुए खून पर कदम पड़े तो कहती थी सकीना मुझे माफ कर देना, मैं सकीना हूँ, मैं हुसैन की बेटी हूँ, जान के तेरे पांव तेरे लहू पे मैं कदम नहीं रखी हूँ। इतने में करबला पहुंचती है और सकीना एक आवाज लगाती है, कहां है बाबा, आवाज दे दो ना बाबा, बाबा आवाज दे दो ना बाबा, आपकी बेटी सकीना है बाबा, मुझे नींद नहीं आती है बाबा, आवाज दे दो ना बाबा, बोलो ना बाबा, कहो बाबा, आवाज दे दो ना बाबा, मुझे नींद नहीं आती है बाबा, कौन मुझको सीने में सुनाएगा बाबा, सब सो गए बाबा, आवाज दे दो ना बाबा, बोलो ना बाबा, आवाज दे दो ना बाबा। रात का सन्नाटा है, हर तरफ भूख आलम है, लाशें पड़ी हैं करबला में, बिखरी हैं करबला में, मगर तन्हा सकीना करबला में ढूंढ रही है अपने बाबा की लाश, कहाँ है बाबा, कहाँ है बाबा, आवाज दे दो ना बाबा, बोलो ना बाबा। इतना कहना था कि लाशे हुसैन से आवाज आती है, बेटी मैया हूँ, बेटी मैं यहाँ हूँ। सकीना बाबा की लाश में चिमट जाती है, इंशाल्लाह फिर कभी आना नसीब हुआ तो सकीना कैसे लिपटती है, ज़ैनब कैसे लेके जाती है करबला से, इंशाल्लाह मैं कभी बोलूंगा। बस ये बात आ गई है कि मेरी बहनों दीन के बचाने के लिए ज़ैनब ने शहरबानों ने सब कुछ लुटा दिया। तू ऐसे है जो टीवी देख रही है, तू ऐसी है जो कुरान नहीं पढ़ रही है। माँ बहनों से मेरी अपील है, तू तो फातिमा की कनीज
है, तेरे अल्लाह ने वो मकाम दिया है जिनके पास बेटियां हैं, जिनके पास तीन बेटियां हैं, वो मुकद्दर का धनी है, वो तो जन्नती है, मेरे नबी इरशाद फरमा रहे हैं। मेरे बुजुर्गो दोस्तों, बस यही कहते गुजरना चाहूंगा कि अल्लाह तबारक तआला इस नौजवानों को हौसले को बुलंद अता फरमाए, और यहाँ के जितने बाहर से बुजुर्ग नौजवान बच्चे बूढ़े जितने आए हैं, अल्लाह सबके हाजिरी को कबूल फरमा दे, अल्लाह सबके नमाजी बना दे, रब्बुल आलमीन माँ की मोहब्बत अता फरमा दे, माँ से प्यार करने की और उल्फत उनके दिलों में मोहब्बत अता फरमा दे, कभी माँ के सामने ऊफ ना बोले, माँ के सामने निगाहें झुका के मुस्कुरा के बात करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह माँ ही के कदमों के बहुत बदौलत हम लोग जन्नती बन सकते हैं, इसलिए मैं इसी जगह अपनी तकरीर खत्म कर रहा हूँ। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि मौला कहने में कसदन सहबत गलतियाँ हो तो मैं तौबा करता हूँ। पूरा मजमा पढ़िए, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूरा मजमा, अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम।